अभी राजभोग को हम मालिश कर रहे हैं। ये वाला ऑयल से सरसों के तेल के अंदर हमने डाल दिया है लहसुन, साथ ही साथ अजवाइन और हींग भी डाली हूँ। और इससे ना शरीर थोड़ा सा वार्म अप हो जाते हैं, क्योंकि अभी ठंड लगे है बहुत ही ज़ोर से। और इसीलिए ये वाला ऑयल को हम गरम कर रही हूँ और उसके बाद इससे ही राजभोग को मालिश कर रही हूँ।